हेलो बच्चों, आज हम एक सुपर कूल पुलिस कार बनाने वाले हैं। पुलिस कार, क्या आप रेडी हो? चलो जल्दी से अपनी पेंसिल और कलर्स ले आओ। पेंसिल, कलर्स। और हाँ, आज हमारी पुलिस कार बोलेगी भी। सबसे पहले कार के ऊपर एक राउंड सा रूफ बनाते हैं, जैसे एक छोटा हिल। गलती हो जाए तो कोई बात नहीं, मुझे देखकर ट्राई करो। अब एक बड़ा रेक्टेंगल बनाते हैं, ये होगी कार की बॉडी। ध्यान से बच्चों, थोड़ा संभल के लाइन ड्रॉ करो। अब इसके राइट साइड पर एक छोटा सा कर्व ऐड करो, फ्रंट पार्ट बन गया। वाओ, ड्राइंग कितनी मजेदार दिख रही है। सुपर ड्राइंग, कितना मजा आ रहा है। और लेफ्ट साइड को थोड़ा सीधा रखो। परफेक्ट। वाओ, कार शेप दिखने लगी। और नीचे दो बड़े सर्कल्स बनाओ, ये टायर्स हैं। और उनके अंदर छोटे सर्कल भी बनाओ। अब फ्रंट पर एक हेडलाइट बनाओ। नीचे बम्पर जैसा शेप ऐड करो, कार और रियलिस्टिक लग रही है। वाओ, कितनी स्ट्रॉन्ग पुलिस कार बन रही है। परफेक्ट व्हील्स रेडी। जूम जूम करने के लिए रेडी। अब दो विंडोज बनाते हैं, एक ड्राइवर के लिए और एक पैसेंजर के लिए। पुलिस ऑफिसर। क्या आप इमेजिन कर सकते हो कौन बैठा है अंदर? शायद एक हीरो पुलिस अंकल। बच्चों बोलो हेलो पुलिस अंकल। और ऊपर एक लाइट भी बनाते हैं, ये पुलिस सायरन है। पुलिस सायरन। वू वी वू वी। अब कार पे लिखते हैं POLICE। वाओ, ड्राइंग कितनी मजेदार दिख रही है। सुपर ड्राइंग, कितना मजा आ रहा है। अब इस पुलिस कार के आउटलाइन को बोल्ड कर लेते हैं, ताकि पुलिस कार और भी सुंदर दिखे। लगता है पुलिस कार ड्यूटी पे जाने के लिए रेडी हो रही है। पुलिस कार। वाओ, ड्राइंग कितनी मजेदार दिख रही है। सुपर ड्राइंग, कितना मजा आ रहा है। वाओ, अब तो बिल्कुल असली पुलिस कार लग रही है। ये कार चोरों को पकड़ने जाएगी। कार। चलो बच्चों, अब सबसे मस्त पार्ट
कलरिंग टाइम। कलरिंग टाइम। अपनी क्रेयॉन्स या कलर्स रेडी कर लो और मैजिक शुरू करें। सबसे पहले अपनी पुलिस कार को दो एक सुपर कूल ब्लू कलर। ब्लू। वाओ, ड्राइंग कितनी मजेदार दिख रही है। सुपर ड्राइंग, कितना मजा आ रहा है। संभल के बच्चों, अच्छे से कलर करो, कलर लाइन से बाहर ना जाए। वाओ, कितनी शाइनी और स्मार्ट लग रही है। दोनों विंडो में शाइनी स्काई ब्लू कलर करेंगे, जिससे पुलिस कार और भी सुंदर दिखेगी। वाओ, ड्राइंग कितनी मजेदार दिख रही है। सुपर ड्राइंग, कितना मजा आ रहा है। अब टायर्स को करो जेट ब्लैक, ताकि कार जूम दूम करके फास्ट भागे। कार। संभल के बच्चों, अच्छे से कलर करो, कलर लाइन से बाहर ना जाए। संभल के बच्चों, अच्छे से कलर करो, कलर लाइन से बाहर ना जाए। अब दोनों हेडलाइट और व्हील के छोटे सर्कल में येलो कलर करेंगे। वाओ, कलर करने के बाद पुलिस कार तो और भी मजेदार दिख रही है। और सायरन को ब्राइट रेड करो, ताकि जब ये बोले वो वी सबको पता चल जाए पुलिस आ गई। और बच्चों, सबसे स्पेशल बात, आप अपनी इमेजिनेशन यूज करो। अपनी फेवरेट कलर्स से कार को और भी यूनिक बना दो। रेनबो पुलिस कार भी बना सकते हो। रेनबो पुलिस कार। वाह बच्चों, हमारी पुलिस कार रेडी हो गई। अब ये सिटी को सेफ रखेगी और चोरों को बोलेगी स्टॉप, पुलिस आ गई।
अगर आपको ड्राइंग पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट फन ड्राइंग वीडियो में। बाय बाय।